आजकल अधिकतर लोग सर्दी खांसी से परेशान हैं, लेकिन चिंता मत करो, कुछ घरेलू नुस्खे हैं जो मदद कर सकते हैं। शहद, अदरक, तुलसी, हल्दी वाला दूध और भाप जैसे उपाय बहुत असरदार हैं। ये नुस्खे दवाइयों की जरूरत को कम करते हैं। डॉक्टर कपिल त्यागी के अनुसार उपाय बिना साइड इफेक्ट के राहत देते हैं। शहद गले को आराम देता है और सूखी खांसी में राहत पहुंचाता है। अदरक एक प्राकृतिक एंटीबायोटिक की तरह काम करता है। तुलसी इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करती है। हल्दी वाला दूध सर्दी खांसी के लिए अमृत समान है। भाप लेना नाक और गले की जकड़न दूर करने का बेहतरीन तरीका है। नींबू और गर्म पानी विटामिन सी से भरपूर होते हैं। इन उपायों के साथ आराम और हाइड्रेशन भी जरूरी है। तो सर्दी खांसी से राहत पाने के लिए इन नुस्खों को आजमाओ।